दोस्तों ये देखें, ये बड़ी डक है, छोटी डक को चलना सिखा रही है, इनके साथ साथ घूम रही है। जहाँ जहाँ ये जा रहे हैं उनके पीछे पीछे जा रही है। खरगोशों का घास रखा हुआ है, खरगोश खाना भी खा रहा है, घास भी खा रहा है और उसके साथ ये मस्तियाँ कर रहे हैं। देखो बिल्लियाँ, ये बबलू भाई भी आ गया। बबलू भाई वो देखो खरगोशों के साथ कैसे मस्तियाँ कर रही हैं बिल्लियाँ। कैट्स जो है ना, कैट वैसे तो खरगोशों को मारती हैं, खा भी जाती हैं, लेकिन ये हमारी अपनी कैट्स हैं, दो कैट्स हैं और ये इनके साथ बैठ के मस्तियाँ भी कर रही हैं और इनके घास के ऊपर बैठ के इनके साथ खाना भी खा रही हैं, मस्तियाँ भी कर रही हैं। तो ये बड़ी डक अपना मज़े से इनके साथ खेल कूद रही है। ये बबलू भाई और हुसैन, आप लोग क्या कर रहे हो? किसका वेट कर रहे हो? देख रहे हो, मज़े से अपना ये घूम फिर रही हैं। ये देखो, ये बहुत छोटी छोटी लाए थे हम, ये बड़ी हो गई है अभी। ये खाना खा रही है डक, पानी पी रही है। सॉरी भाई, पानी बहुत पीती है ये। पानी और चावल इसकी फेवरेट खुराक होती है। साथ साथ ये मक्खियाँ और कीड़े मकोड़े भी पकड़ पकड़ के खाती है, इसलिए जल्दी हो जाती है। ये जल्दी जल्दी बड़ी हो जाती है। ये गंदी चीज़ें खाती है ये। और ये जो हमारे ये साहब हैं ना, ये तो इनको हम जब ये छोटे होते हैं ना, बिल्ली के बच्चे, इनको हम कलेजी खिलाते हैं, चिकन की कलेजी खिलाते हैं। और ये हमारा रैबिट है। रैबिट देखें कितने मज़े से ये खा रहा है, अपना लूसन खा रहा है। लूसन हम इसको बोलते हैं पाकिस्तानी ज़बान में, पाकिस्तानी उर्दू ज़बान में। और ये हमारे चिक हैं। चिक भी हमारे थोड़े से रह गए हैं, बटेर के साथ मज़े से घूम फिर रहे हैं। ये देखें कैसे मट्टी के साथ खेल रहा होता है। ये खुरखुर खुरखुर अपनी टांगों करते रहते हैं। ये पानी का इनके साथ हमने तालाब भी रखा हुआ है। लेकिन भाइयों, ये एक जो ये वाला सोया हुआ है, इसको जगाएं। ये जाग गया भाई, उसके ऊपर से तो नहीं गुजरो यार। ये उसको खुदा रहा है। ये तो बैठे ही हुए हैं, लेटे हुए। ये बैठा हुआ है बबलू डब्लू। ये हमारे बबलू डब्लू के दोस्त हैं। ये तीनों दोस्त हैं एक दूसरे के। क्या हुआ? अभी तो आपको खाना खिलाया है भाई। ये कुछ और ही चाह रहे हैं। वो देखो, वो तीनों एक साइड पर बैठे हुए हैं कि हमसे डरे ना हमारे एनिमल्स। रैबिट हाउस में मैं बैठा हुआ हूँ और एक ये अपने रूम में बैठा हुआ है। इसका हमने ये छोटा सा घर बनाया है, इसमें ये बैठा हुआ है। ये देखिए, आ जाओ आप भी बाहर आ जाओ भाई, सब बाहर निकले हुए हैं आज। ये देखें कितने मज़े से ये इसको प्यार कर रहा है। घास भी इन्होंने, ये वाला तो कल वाला ख़त्म कर लिया था। आज वाला, चलो बच्चों। ये देखो, ये अभी तक भी लगा हुआ है। और ये हमारी फाख्ता को दाना नहीं डाला हुसैन? फाख्ता को दाना नहीं डाला था? नहीं, इनका तो बहुत सारा भी दाना है। अच्छा, इनका भी है दाना। हाँ यार, ये तो मैंने गौर ही नहीं किया। बहुत सारा दाना इनका पड़ा हुआ है। इनका डाल दिया दाना? हाँ, डाल दिया था। इनका भी, इनके पाँव पे भी बाल होते हैं। देखिए कितने खूबसूरत पिजन है हमारे। इनको क्या मिल गया भाई? कुछ भी नहीं मिला। इनका भी हो गया था दाना। ये मेरे ख्याल में एक जोड़ा जो है ना, बच्चे देने वाला है। अंडे इन्होंने दिए हुए थे। एक अंडा दे दिया उसने और
हरे वाले ने। हरे वाले ने अंडा दे दिया। हाँ। चलो पतला हो रहा था ना मोटा हो रहा था। हाँ, देखना पीछे, देखना आराम से। पीछे जब जू में खड़े हुआ करो ना तो आगे पीछे देख के चला करो। सही है बबलू भाई? नहीं क्या कर रही है, कभी कागज को खा रही है, क्या कर रही हैं? कभी कागज को खा रही है, कभी कबूतरों के पैरों को खा रही है। कौन सी वाली? ये काली वाली ने ना अपनी चोट पे ना ऐसे पैर बांधा है। पर वो फंस गया होगा उसको ऊपर। तो वो उस तरफ चली गई है ना, यहाँ पे छाँव है, थोड़ी सी छाँव पे चली गई है। ये ले दो, ये ले ले। पर निकला उनकी गर्दन में फंस जाएगा। वो उसके मुंह से हटाओ पर। हाँ, पकड़ो पकड़ो पकड़ो। कहाँ गई? उसने खुद ही हटा लिया। हटा लिया पर।